अस्सलामुअलैकुम गाइस, वेलकम बैक टू माय व्लॉग। अच्छा गाइस, काफ़ी दोस्त पूछ रहे थे कि आप क्या करते हैं, तो भाई मैं आपको बता दूं कि हमारी बर्ड्स की शॉप है सियालकोट डिफेंस रोड पे। किसी भाई को कोई भी चीज़ चाहिए हो बर्ड्स के हवाले से तो आप मेरे से रब्ता कर सकते हैं। बर्ड्स का फूड, बर्ड्स की मेडिसिन, बर्ड्स के हवाले से इंफॉर्मेशन चाहिए हो तो कोई मसला नहीं, आप मेरी दुकान से विजिट कर सकते हैं। हमारे पास हर चीज़ अवेलेबल होती है, फैंसी मुर्गियाँ तोते भी हैं, इनका फूड भी है हमारे पास, मेडिसिन वगैरह सब कुछ अवेलेबल है। आप जिस टाइम मर्जी रब्ता कर सकते हैं। ألا ساجد ساجد ساجدة قبل ساجد خالد برشو راسك أنا لك ساجدة كتشيدا ساجدة तो इन मुर्गियों के हवाले से मैं आपको इन्फॉर्मेशन देता चलूँ। ये जो ब्राउन वाली है ना, एक ये और एक ये वाला, ये है जो है ना गोल्डन बॉक्स है। तो और ये जो है ना ये ब्राह्मा है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं हमारे पास एक पेड़ ये भी पड़ा हुआ है और ये बाहर की नस्ल है। ये जो हमारा मेल है ना, ये अभी यंग है, इसका और साइज होगा, अभी पट्ठा है ये। इनके बारे में मैं बताता जाऊँ, इनका नाम है पॉलिश। ये भी बाई की नस्ल है, देख सकते हैं आप। ये इसकी फीमेल है, ये वाला मेल है।